हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। और बताइए कैसे हैं आप सब। तो चलिए आज स्नीजिंग चैलेंज करते हैं। और ना इसकी मेरे पास 2-3 बार रिक्वेस्ट आ चुकी है, तो मैंने सोचा चलिए आज ट्राई करते हैं। थोड़ा फनी चैलेंज है, मजा आएगा करने में। तो उसके लिए हम यूज करेंगे कॉटन और टिश्यू पेपर तो मस्ट है। टिश्यू पेपर तो देखिए जरूर पास में रखिए। और आजकल जैसा माहौल है उसमें तो टिश्यू पेपर मतलब ना एकदम से नेसेसरी थिंग हो गई है। और अगर नहीं हुआ तो धनिया पाउडर यूज करेंगे। तो देखते हैं कि क्या कॉटन से ठीक आएगी कि नहीं आएगी। वैसे भी ज्यादातर पता है क्या होता है, जब हमें पता होता है ना कि हमें छींक आने वाली होती है और हम ट्राई करते हैं तो आते आते ही रुक जाती है। तो अब देखते हैं कि जब पता है कि वही काम हम कर रहे हैं तो वो हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले करेंगे कॉटन से। तो इसकी कॉटन की ना हम एक बत्ती बना लेंगे। तो बत्ती बनाते हैं, एकदम से ना पतली बत्ती बनाएंगे ताकि हमारी नोज में अंदर तक वो, जैसे कहते हैं ना कि जब नाक के अंदर गुदगुदी होगी तो ही छींके आती है। तो देखिए मैं एकदम से ना इसकी पतली बत्ती बना लेती हूँ। देखिए आप, मैंने इसकी बिल्कुल पतली सी बत्ती बना ली है। और अब ट्राई करते हैं। एक हाथ में रखते हैं टिश्यू पेपर को और एक हाथ में रखते हैं इसको, ठीक है। और ये आते आते ही रुक जाती है, आ ही नहीं रही है आगे को। बाहर को छींक निकले तभी तो कुछ पता चले ना कि आ रही है। पर ये तो यहाँ तक आते आते ना रुक ही जाती है। चलिए फिर से ट्राई करते हैं। फिर से हो पाता है कि नहीं हो पाता है। और देखने में लगता है कि इजी है, बट जानबूझ के छींक मारना इजी नहीं है। इतनी भयंकर छींके वो तो मुझे कभी नहीं आती है। जुकाम होता है तो भी इतनी तेज छींके नहीं आती है जैसी अजीब कॉटन डालने से आ रही है। सॉरी, देखिए मजाक नहीं उड़ाइएगा प्लीज। अब चैलेंज है तो छींके मारने का ही तो चैलेंज है। अब उसके लिए ये सब तो करना पड़ेगा ना। एक बार और ट्राई करते हैं, ठीक है। सॉरी। तो देखिए आज कॉटन से ही हो गया। कॉटन से ही हमारी इतनी छींके पूरी हो गई है, वरना हमारे पड़ोसी को लगेगा कि इस घर में किसी को ना कोरोना हो गया है और वो ऐसे करके छींके मार रहे हैं।
तो आज का चैलेंज यही खत्म करते हैं, और अगर आपको ये अच्छा लगे तो कमेंट करके बताइएगा, और अगर मसालों से या फिर किसी और चीज से ट्राई करेंगे ना तो फिर आप वो बताइएगा, नेक्स्ट चैलेंज में उसको करेंगे, ठीक है ना। आज इसी को खत्म करते हैं क्योंकि वीडियो भी बहुत लंबा हो जाएगा, तो फिर इसी के साथ मिलते हैं आपको नेक्स्ट टाइम। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।